सही है। घर के किवाड़ बंद हैं, संपर्क भी बंद है, पर अपनी सोच को पंख दूं, अपनी कला को उभारूं, समय का सदुपयोग बढ़ाऊं, समय का सदुपयोग बढ़ाऊं, वक्त सही है। घर का साधारण दिखने वाला भोजन पौष्टिक है। घर का साधारण दिखने वाला भोजन पौष्टिक है, साथ में मिष्ठान भी स्वादिष्ट है। क्यों न थोड़ी सी मेहनत कर सजा कर पेश कर लूं, वक्त सही है। गृह कार्य बांटना रुका नहीं है, गृह कार्य बांटना रुका नहीं है, सुनना सुनाना भी थमा नहीं है। क्यों न व्यवहार का रंग रोशन कर लूं, क्यों न व्यवहार का रंग रोशन कर लूं, सुंदर शब्दों का चयन कर लूं, वक्त सही है। बाजारों में रौनक नहीं है, दोस्तों की महफिल नहीं है। बाजार में रौनक नहीं है, दोस्तों की महफिल नहीं है। परिवार के सदस्यों का साथ मिला है, फुर्सत के पल मिले हैं। घर के बुजुर्गों से बतिया लूं, घर के बुजुर्गों से बतिया लूं, उनके चेहरे पर रौनक ला दूं। बच्चों को अपना सच्चा दोस्त बना लूं, बच्चों को अपना सच्चा दोस्त बना लूं, वक्त